अस्सलामुअलैकुम के किचन यूट्यूब चैनल जी। आज मैं ये खांसी ज़ुकाम गला ख़राब बहुत पुरानी खांसी हो वो भी ख़त्म हो जाती है, तो एलर्जी हो वो भी फ़ौरन ख़त्म हो जाती है। ये आपने बना के आज़मा के देखना, फिर कमेंट्स में भी लिखना ये कैसे लगी आपको ये रेसिपी। ये खांसी के लिए ज़ुकाम के लिए ये है गुड़, ये है हल्दी कच्ची हल्दी लेनी है, उसको छील के काट के बारीक बारीक खुश्क करना है, फिर आपने ये पाउडर बनाना है। पाउडर बना के और ये हैं बादाम और ये हैं ज्वारों को भी ये पीसना है, ये ऐसे करना है, और ये बादाम को भी ये सारी चीज़ें पीसनी है। गुड़ भी, शक्कर नहीं डालनी, गुड़ आपने डालना है। जे आपने गर्म पानी करके उसमें भी ये चीज़ें डाल के तो कप बना के पिए वो भी, उससे भी फ़ौरन आराम आ जाएगा। जी ऐसे नहीं कर सकते तो फिर आप शहद में मिला लें, शहद में सारी चीज़ें मिला लें, मिला के रख लें। जब भी ज़ुकाम होए तो गला ख़राब होए तो आप तो आधी सी चम्मच लें तो फ़ौरन आराम आ जाता है। ये बहुत अच्छी चीज़ है, तो आप भी करना, बच्चों को भी खिलाना, बुज़ुर्गों को, बड़ों को, सब के लिए बहुत अच्छी है। बहुत पुरानी तो पुरानी खांसी ख़त्म हो जाती है फ़ौरन। तो ये आपने ये रेसिपी करना, आजमा के देखना और कमेंट्स में भी लिखना भाई कैसी लगी आपको। तो ये आप ये सारी ग्राइंड करके फिर शहद में मिला के, शहद जितना मर्ज़ी आप इस्तेमाल करने तो उसमें मिला के मिक्स करके रख दें। ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है, 2 साल टिकी रहेगी, 3 साल टिकी रहेगी, बाहर पिछा कर रख दें, फ्रिज से बाहर भी। तो आप ये कमेंट्स में लिखना। ये अभी मैं ग्राइंड करूँगी और मिक्स करूँगी, फिर भी वीडियो आप आगे देखना।